today we're going to start our new chapter, The Selfish Giant. यानी एक जाइंट होता है वो बहुत नहीं होता सेल्फिश यानी घमंडी होता है, एक दूसरे के बारे में देखते ही नहीं सोचता. Every afternoon as they were coming from school, the children used to go and play in the giant's garden. तो देखो बच्चे कहाँ से स्कूल से वापस आते हैं तो उस जाइंट के गार्डन में जो झूले हैं वहां पर खेलते हैं और उसको झूलते हैं, उसके गार्डन में जाते हैं. One day the giant came back. तो एक दिन जाइंट वापस आ जाता है. He had been visit to his friend the Cornish ogre and had stayed with him for several years. तो वो अपने फ्रेंड के यहाँ पर गया था और वहीं पर बहुत सालों के लिए रुक गया था. After the 7 years were over, he returned to his own castle. फिर 5 साल बीत जाते हैं, वो वापस अपने उस किसमें गार्डन में आ जाता है. When he arrived, he saw the children playing in the garden. जब वो देखता है कि बच्चे उसके गार्डन में खेल रहे हैं. What are you doing here? He cried in a very gruff voice, and the children ran away. तो बहुत ही जोर से पूछता है, तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो? तो बच्चे घबरा जाते हैं और वहां से भाग जाते हैं. एक जाइंट खूब रखा है, खूब बहुत ही बड़ा. My own garden is my own garden, said the giant. Anyone can understand that I will allow nobody to play in it but myself. So he built a high wall all around it and put up a notice board. तो बोलता है कि मेरा गार्डन है और यहाँ पर सिर्फ मैं ही रह सकता हूँ और कोई भी यहाँ पर अलाउ नहीं है. तो वो जैसे उसकी वॉल्स हैं चारों तरफ से बाउंड्री पर लेता है ऊंची ऊंची, वो नोटिस बोर्ड लगा देता हूँ सिर्फ ये मेरा है, यहाँ पर कोई भी अलाउड नहीं है. Trespassers will be prosecuted. देखो ये बोला यानी जो भी आने जाने वाले हैं वो दूर ही रहे, यहाँ पर एंट्री करने की कोशिश ना करें. He was a very selfish giant. वो बहुत ही ज्यादा घमंडी था. The poor children had nowhere to play. और अब बच्चों के पास कोई जगह ही नहीं थी, वो बेचारे कहाँ पर खेले अब. They tried to play on the road, but the road was very dusty and full of sandstones, and they did not like it. Hard stones and did not like it. तो वो कहाँ पर जैसे रोड पर ही खेलने की कोशिश करते हैं. तो वो रोड पर कोई खेल सकता है, वहाँ पर और भी व्हीकल्स आएंगे और वहाँ पर काते स्टोन्स वगैरह उनके पैर में आ जाते थे, तो वो उनको बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता था. They used to wander around the high wall when their lessons were over and talk about the beautiful garden inside. तो वो बाहर खड़े होकर जैसे स्कूल से आ गए तो वो बात करते थे कि हम इसमें कितना मजा करते थे, कितना अच्छा खेलते थे, पर अब ऐसा बिल्कुल नहीं है. How happy we were there, they said to each other. तो आपस में ही बोलते हैं कि हम कितने खुश थे वहां पर. Then spring came and all over the country there were little blossoms and little birds. स्प्रिंग का टाइम था, हर तरफ अच्छे अच्छे फ्लावर्स होते थे, बर्ड्स भी होती थी, सब अच्छे से एंजॉय करते थे. Only in the garden of the selfish giant it was still winter. The birds did not care to sing in it as there were no children and the trees were to blossom. तो उसने तो आँख वैसा बना दिया जैसे कि सब कुछ तहस नहस कर दिया, बिल्कुल गर्मियों को भी सर्दियों की तरह बना दिया. बर्ड्स पे सिंग नहीं करती क्योंकि वहां पर कोई बच्चे नहीं है और बिल्कुल ही बहुत ही सब शांत शांत हो गया. Once a beautiful flower put its head out from the grass, but when it saw the notice board, it was so sorry for the children that it slipped back into the ground again and went off to sleep. तो एक बार एक जो ट्री है वो खिला भी था और जैसे ही उसने बोर्ड को देखा होगा तो वो बच्चों के लिए बुरा फील करा और फिर से वो नीचे चला गया. I cannot understand why spring is so late in coming, said the selfish giant as he sat the window and looked out at his cold white garden. I hope there will be a change in the weather. तो वो देखता है कि क्या हो गया, मतलब ट्रीज भी नहीं खिल रहे, बर्ड्स भी खाना नहीं खा रही, तो अब के बाद जो स्प्रिंग सीजन है उसको आने में टाइम क्यों लग रहा है. बिल्कुल ही सुनसान पड़ा है, बिल्कुल ही खाली पड़ा है. तो उसे लगता है शायद ये जो मौसम है उसमें बदलाव आ रहा है. But spring never came, nor did summer. ना तो स्प्रिंग आती ना समर आता. Autumn gave golden fruit to every garden, but to the giant garden she gave none. तो सब तरफ अच्छे अच्छे फ्रूट्स रहते हैं पर उसके गार्डन में कोई भी फ्लावर फ्रूट कुछ नहीं आता. He is too selfish, he said. So winter was always there, and the north wind, hail, frost, snow danced about to the trees. तो वो बहुत ही ज्यादा सेल्फिश है, इसलिए वहां पर कुछ भी नहीं आता और सब चीजें वहां से जाने से बिल्कुल मना करती हैं. बाकी सब में अच्छा होता है पर उसके गार्डन में कुछ भी नहीं होता क्योंकि इसने क्या करा है, सबको ही वहां जाने से मना कर दिया. One morning the giant was lying awake in bed when he heard lovely music. वो एक दिन बहुत ही सुंदर सा म्यूजिक सुनता है. It was a little bird singing outside his window. It was so long since he had heard a bird sing in his garden
that it seemed to him to be the most beautiful music in the world. तो वो एक बर्ड गाना गा रही थी, वो देखता है, वो बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाता है और उसको वो सबसे अच्छा म्यूजिक लगता है पूरे ही वर्ल्ड का। Suddenly the hills stopped dancing over his head and the north wind ceased roaring and a delicious perfume came to him through the open casement. I believe spring has come at last, said the giant, and he jumped out of bed and looked out. उसको एक बहुत ही अच्छी सी खुशबू आती है, जैसे कि परफ्यूम हो, तो उसे लगता है कि हाँ शायद अब स्प्रिंग आ गया है। बहुत ज्यादा खुश हो जाता है और उछल कर बाहर जाकर देखता है। What did he see? और वो क्या देखता है? He saw the most wonderful sight. Through a little hole in the wall, the children had crept in, and they were sitting on the branches of the trees. In every tree that he could see, there was a little child, and the trees were so glad to have the children back again, and they had covered himself with blossoms and were waving their arms gently above the children's head. The birds were flying about and twittering with delight, and the flowers were looking up to the green grass and love. तो जैसे ही वो वहां पर जाता है, वो क्या देखता है कि ट्रीज पर क्या लगे हुए हैं, ऐसे ही बच्चे दिख रहे हैं उसे, बच्चे इधर उधर लग रहे हैं। तो ये देखकर बच्चे आ गए, तो फिर सब लोग फिर गए, क्योंकि वो इसी वजह से तो नाराज थे कि किसने बच्चों को खेलने से मना कर दिया। तो सब तरफ हरियाली हरियाली वापिस से हो जाती है। इट वॉज अ लवली सीन, वो बहुत ही सुंदर नजारा था। Only in one corner it was still winter. It was the farthest corner of the garden, and in it was standing a little boy. एक तरफ तो बिल्कुल सुनसान था और जहाँ पर वो बॉय खड़ा था वहाँ पर बिल्कुल हरियाली थी। It was so small that he could not reach up the little into the branches of the tree, and he was wandering all around it. तो इतना छोटा था कि branches पर तो नहीं चढ़ सकता था, तो वो इधर इधर घूम रहा, crying bitterly, रो रहा था। The poor tree was still quite covered with frost and snow, and the north wind was blowing and roaring about it. Climb up, little boy, said the tree, and it bent its branches down as low as it could, but the boy was too tiny. तो branches यानी जो पेड़ है अपनी ब्रांचेस में नीचे कर लेते हैं ताकि वो बच्चा उस पर बैठ जाए, और वो बहुत ही ज्यादा छोटा था, वो उस पर नहीं चढ़ पाता। एंड द जायंट्स हार्ट मेल्टेड एज ही लुक्ड आउट। जैसे ही वो बाहर उस बच्चे को रोता हुआ देखता है, उसका दिल पिघल जाता है। हाउ सेल्फिश आई हैव बीन, ही सेड, इन्हें कितना ज्यादा सेल्फिश हो गया था। नाउ आई नो व्हाई द स्प्रिंग वुड नॉट कम हियर। I will put that poor little boy on the top of the tree and then I will knock down the wall. तब मुझे पता चल गया कि स्प्रिंग आने में इतना टाइम क्यों लगा रहा था। मैं बहुत ही ज्यादा पुलिश हो गया था, सेल्फिश हो गया था, दूसरे के बारे में नहीं सोच रहा था। And my garden shall be the children's playground forever and ever. तो उस दिन बोलता है कि अब से सब बच्चे यहाँ पर खेल सकते हैं हमेशा हमेशा के लिए। So he crept downstairs and opened the front door softly and went out in the garden. वो गार्डन में आता है, सभी गेट्स खोल देता है सबके लिए, बोर्ड्स वगैरह हटा देता है। बट व्हेन द चिल्ड्रन सॉ हिम दे वर फ्राइटेंड दैट दे ऑल रैन अवे एंड द गार्डन बिकेम विंटर अगेन। तो जैसे ही वो बाहर आता है तो एकदम से बच्चे फिर से डर जाते हैं कि शायद ये हमें मारेगा तो फिर डांटेगा। तो फिर से जैसे ही बच्चे जाते हैं फिर से वहाँ विंटर हो जाता है। यानी वो सिर्फ बच्चों के आने से ही हरियाली थी, जैसे ही वो जाते थे वैसे ही वापस विंटर हो गई। Only the little boy did not run, for his eyes were so full of tears that he did not see the giant coming. तो सिर्फ वहाँ पर वो छोटा सा बच्चा रुक जाता है, बाकी सब चले जाते हैं और वो बहुत जोर जोर से रोने लगता है। And the giant stole up behind him and took him gently inside and put him on the tree. तो वो क्या करता है, इसके तो की प्यार से हाथ पकड़ता है, फिर वो उसको ट्री पर बिठा देते हैं उस बेबी को। The tree broke at once into the blossom and the birds came and sang on it. And the little boy stretched out his two arms and hung them around the giant's neck and kissed it. तो जैसे ही वो उस पर बैठता है वो इतना भारी पेड़ गिर गया, तो छोटा सा बेबी अब उसके ऐसे हक करता है और उसको किस करता है, यानी वही उसको प्यार कर रहा है, बाकी सब बच्चे से डरकर भाग रहे हैं। And the other children saw that the giant was not wicked any longer. They came running back and with them came spring. तो जब देखते हैं बच्चे ऐसी कि अभी इतना खड़ूस नहीं है, बच्चे को प्यार कर रहे हैं, वो वापस जाते हैं और उनके वापस आते ही वापस से जो विंटर है वो स्प्रिंग में कन्वर्ट हो जाता है। It is your garden now, little children, said the giant, and he took up the axe and knocked down the wall. तो बोलते हैं कि बच्चों ये गार्डन तुम्हारा ही है और जो उसके वो दीवार बनाई थी वो उसको तोड़ देगा। When the people were going to market at 12 o'clock, they found the giant playing with the children in the most beautiful garden they do ever see. तो जब लोग मार्केट जा रहे थे वो क्या देखते हैं,
कि जो वो जायंट है वो बच्चों के साथ एंजॉय कर रहा है और उनके साथ गार्डन में खेल रहा है। देखो बच्चे कितना खड़ूस था वो, और धीरे-धीरे करके वो मेल्ट हो गया और पिघल गया और बिल्कुल ही इसने अपना कैरेक्टर बिल्कुल ही चेंज कर लिया। तो आई होप आपको ये स्टोरी अच्छी लगी होगी और अच्छे से चैप्टर क्लियर हुआ होगा। तो आज के लिए इतना ही। थैंक